लास्ट वीक रिया को खांसी हो गई। मैंने उसे कफ सिरप दिया। आप यकीन नहीं करोगे, खांसी का तो पता नहीं, लेकिन रिया एग्जाम्स में सो गई। तो जब सुमित को खांसी हुई, आई स्विच टू हनीटस। आयुर्वेदिक है, सेफ है, ये तो जानती थी, लेकिन इतना असरदार। डाबर हनीटस में है हनी के साथ बनफशा और मुलेठी की आयुर्वेदिक शक्ति, जो है खांसी पर जितनी असरदार उतनी ही सुरक्षित। छोटे हो या बड़े, खांसी में हनीटस से क्यों, ये सवाल आप मुझसे नहीं, अपने आप से पूछिए।